मेरी पहली कविता का शीर्षक है श्रीमती कौ खौ गौ की मौत। श्रीमती कौ खौ गौ की मौत जी। वो सारी उम्र समझता रहा उसे आज्ञाकारी दासी। वो सारी उम्र समझता रहा उसे आज्ञाकारी दासी। वो समझता रहा बहुत डरती है वो उससे। उसके इशारे पर नाचती है, रोकने पर रुकती, चलाने पर चलती। उतना और वैसा ही कहती जितना और वैसा वो सुनना चाहता। उसके डपटने से सिमट जाती वो घोंगे सी। मारने पीटने पर सिल लेती अपने होंठ। खुद ही उधेड़ लेती सारी सिलाई तन और मन की। उसके बताए और ना बताए सारे काम बिना ऊब व थकान के कुशलता पूर्वक करती। उसके निर्णय बिना किसी प्रति प्रश्न के उसे स्वीकार होते। जब वो कहता तेज हवा चल रही है, जब वो कहता तेज हवा चल रही है, वो बंद कर देती सारे घर के खिड़की दरवाजे। वो कहता बसंत आ गया, वो कहता बसंत आ गया, वो मुस्कुराती डोलती दिन भर सारे घर में। आज जब उसने मुक्त कर लिया है खुद को सारे सांसारिक बंधनों व उससे, समझ आया है उसे कि जब वह अपने भीतर समेट लेती थी सारी धरती, आसमान मुंह ताकता रह जाता था। जब वह अपने भीतर समेट लेती थी सारी धरती, आसमान मुंह ताकता रह जाता था। उन स्थितियों में भी जब पर्वत भीगने लगते थे और हवाएं हो जाती थी भारी, रुंधे गले से भीगे शब्द अटक अटक कर निकलते थे, वो तब भी गा सकती थी खुशियों और आशाओं भरा सबसे सुरीला गीत। वो अब जान पाया है वो सारी उम्र करती रही दया। वो अब जान पाया है वो सारी उम्र करती रही दया। उसकी कमजोरियों पर, उसकी कुंठाओं पर, मानसिक विकृतियों पर। वो उम्र भर उसे उसके झूठे दम्भों, स्वाभिमानों, अभिमानों के साथ स्वीकार करती रही। वो उम्र भर उसकी दया पर पलता आया। वो एक शानदार पारी खेल कर गई, उसे छोड़ गई अकेला उसके ही पिंजरे में। मेरी दूसरी कविता का शीर्षक है मुझे उम्मीद है। मुझे उम्मीद है एक दिन तुम जरूर उठ जाओगे। मुझे उम्मीद है एक दिन तुम जरूर उठ जाओगे। मुझे उम्मीद है एक दिन तुम जरूर थक जाओगे इस खून खराबे से, इन डंडों झंडों और घुसते नारों से, इन फतवों धमकियों सुपारियों से, बेशर्म झूठों और अफवाहों से। जब तुम्हें अपने हाथों में लगे खून के धब्बे अपनी थाली में रखी रोटी पर दिखेंगे। क्या बात है, बहुत अच्छा। जब तुम्हें अपने हाथों में लगे खून के धब्बे अपनी थाली में रखी रोटी पर दिखेंगे, उठाते ही एक और उस पर लगा खून देखकर उल्टी हो जाएगी तुम्हें। साथ बैठे तुम्हारे घर वाले घबराकर तुम्हारी ओर देखेंगे, एक पछतावे का भाव उनके चेहरे को सुखा देगा। अपने खून सने कपड़े धोने से निकले गाढ़े भूरे पानी में अपने बच्चों को उंगलियां डुबाता दे तुम चीख पड़ोगे। जल्दी से उनका हाथ साफ करोगे, तब कोई भी हैंड वॉश उनके हाथों के धब्बे नहीं छुड़ा पाएगा। रात में सोते हुए नींद में बड़बड़ाओगे, मुझे जाने दो प्लीज, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है, प्लीज मुझे जाने दो। तुम पसीना पसीना होकर उठ बैठोगे, तुम्हारी पत्नी जल्दी से लाइट चलाएगी, सपना देखा होगा कि हाथ थामेगी, तुम्हें दोबारा सुलाने की असफल कोशिश करेगी। उस समय तुम्हारी आंखों को चुभेंगे वे खूनी दृश्य, उस समय तुम्हारी आंखों को चुभेंगे वे खूनी दृश्य, जब तुम भीड़ थे उन्मादी, जहर उगलते शब्द, तनी भी बंदूक, खूब नुकीला छुरा, तलवार या ईंट। उस समय तुम खूब छटपटाओगे, कस मसाओगे, लौट जाना चाहोगे समय में पिछले, फेंक दोगे अपने छुरे और तलवारें,
बंद कर दोगे उन आवाजों के रास्ते जो तुम्हें भीड़ बनने को उकसाते हैं, अपनी आवाज में लगे घावों को भरना चाहोगे। तुम जरूर लौटोगे कुदाल और हल की तरफ, तुम जरूर लौटोगे कुदाल और हल की तरफ, नमक और प्रेम अभी इतना भी दुर्लभ नहीं होगा। और मेरी अंतिम कविता है, यूं ही करती रहूं तुमसे प्रेम, अगर तुम चाहते हो मैं हमेशा यूं ही करती रहूं तुमसे प्रेम, अगर तुम चाहते हो मैं हमेशा यूं ही करती रहूं तुमसे प्रेम, तो तुम्हें रोज खुद को संवारना होगा, तो तुम्हें रोज खुद को संवारना होगा, अपनी कमियों पर निरंतर रखनी होगी नजर, अपनी कमियों पर निरंतर रखनी होगी नजर, उन्हें ठीक करने की करनी होगी कोशिश, और देखना होगा कहीं तुम्हारी आदतें तुम्हारे आसपास रहने वालों के लिए असुविधा और खींच का कारण तो नहीं, तुम्हें देखना होगा कहीं तुम्हारी आदतें तुम्हारे आसपास रहने वालों के लिए असुविधा और खींच का कारण तो नहीं, तुम्हें हाथ बटाना होगा उन कामों में जिन्हें तुम छोड़ते आए हो किसी और की जिम्मेदारी समझ, ध्यान से देखने समझने होंगे वे छोटे बड़े काम जो हमारा जीवन जीने योग्य बनाते हैं, उन्हें करने वाले हाथों का करना होगा सम्मान, अपना काम निकालने के लिए थोड़ी बहुत चापलूसी भले ही कर लो दूसरों की, अपना काम निकालने के लिए थोड़ी बहुत चापलूसी भले ही कर लो दूसरों की, क्योंकि मूर्खों से भरी पड़ी है ये दुनिया, पर गलत को गलत ही कहना होगा और सही का साथ देने को रहना होगा तत्पर, जब मुझे तुम्हारी जरूरत हो तुम ना आ पाओ मेरे पास तो चलेगा, जब मुझे तुम्हारी जरूरत हो तुम ना आ पाओ मेरे पास तो चलेगा, पर अपना कोई दुख गुस्सा मुझसे न छुपाओ, हम एक दूसरे की सारी बातें जाने पर जब रहना चाहे कोई चुप तो उसे भीगने दें अवसाद की खामोशी में, और जब वह अपनी चुप्पियों की पंखुड़ियां खोल रहा हो अपने हृदय की गहराई में समेट ले उसे, तुम्हारी खुशियों में मैं शामिल रहूं, मेरी खुशी तुम्हारे साथ कई गुना बढ़ जाए, हम साथ साथ सीखें आगे बढ़ें, हारें जीतें जिंदगी की छोटी बड़ी बाजी, उम्र के साथ कुछ चीजें धूमिल हो जाएंगी, उम्र के साथ कुछ चीजें धूमिल हो जाएंगी, पर मैं चाहती हूँ जब भी तुम्हें याद करूँ मेरा हृदय भर उठे गर्व से, मेरा रोम रोम प्रेम सी उपजी आभा से दीप्त हो, आंखों में तरलता हो, तुम्हारी बातें करते हुए मैं खिल उठूं और मेरे बच्चे मुझसे कहें हाँ माँ वो तो है ही प्रेम करने लायक, उससे कौन न प्रेम करे। जी शुक्रिया।